अगर आप अलाइनमेंट करवाते हैं और अलाइनमेंट कंट्रोल नहीं रहती, थोड़े दिन बाद दोबारा अलाइनमेंट आउट कर जाती है या गाड़ी के नीचे से आवाज़ आती है जो कि आपको बहुत बुरी लगती है। बिल्कुल फारिग है, ये देखें। इसको अभी हमने न्यू चिमटे ये डालने हैं, तो इससे गाड़ी की जो अलाइनमेंट जो आउट होती है या नीचे से बैड साउंड देती है, नॉकिंग देती है, वो इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी और गाड़ी बेहतरीन हो जाएगी। अल शरीफ ऑटो केयर, EF इलेक्शन एंड कार से गुजरने वाला रोड, जना चौक, अल्लाह।